الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق صدق الله العظيم ہم ایمان باللہ کے بارے میں کچھ چیزیں پڑھ رہے تھے کہ ایمان باللہ کس چیز کا نام ہے اور کس طرح ہمیں اللہ پر ایمان لانا چاہیے تو اب جو ہمیں آج پڑھنا ہے وہ ہے ایمان باللہ کی یہی جامعیت اور اس کی یہی بنیادی اور امتیازی اہمیت ہے کیونکہ ہم نے پیچھے سبق میں پڑھا تھا کہ جو ایمان باللہ ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو صفات الہی اور جو اس کی قدرت ہیں اس کا علم رکھنے والا جو ہوگا وہ ناواقف نہیں ہوگا ان چیزوں سے کہ اللہ کی قدرت کتنی کامل ہیں کتنی مکمل ہیں اس کے صفات تو آج ہم یہاں سے پڑھیں گے کہ ایمان باللہ کی یہی جامعیت اور اس کی یہی بنیادی اور امتیازی اہمیت ہیں جس کے باعث ہر نبی آنے والی وہی کا آغاز اس کی تعلیم و تلقین سے ہوتا رہا طور کے پہاڑی پر سب سے پہلی آواز جو آئی وہ بھی یہی تھی کہ انی انا ربک یقیناً میں تمہارا رب ہوں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا جا رہا ہے اور آگے فرمائے وانا اخترتک اور یقیناً میں نے آپ کو چن لیا ہے فاستمع لما یوحا سو ان باتوں کو غور سے سنو لما یوحا جن کی تم پر وحی کی جا رہی ہیں اننی انا اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی بالیقین اننی انا اللہ بالیقین میں ہی تمہارا اللہ ہوں لا الہ الا انا نہیں ہے کوئی معبود سوائے میرے فاعبدنی بس میری ہی عبادت کرو تو اللہ تبارک و تعالی حضرت موسیٰ سے فرما رہا ہے کہ یقیناً میں ہی تمہارا رب ہوں موسیٰ بلا شبہ میں ہی تمہارا رب ہوں اور میں نے تمہیں پیام رسانی کے لیے منتخب کر لیا ہے یعنی پیام پہنچانے کے لیے تم کو منتخب کیا ہے سو ان باتوں کو غور سے سنو جن کی تم پر وحی کی جا رہی ہیں بالیقین میں اللہ ہوں میرے سوا کوئی بندگی کا مستحق نہیں بس میری بندگی کرو تو یہ پہلی وحی ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام پر اور اسی طرح غاری حرا میں سب سے پہلے جو الفاظ گونجے تھے وہ بھی یہی تھے کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے تجھے پیدا کیا تو انسان کے پاس سب سے پہلی جو چیز ہونی چاہیے وہ علم ہے انسان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ کون ہے اللہ کس ہستی کا نام ہے جب انبیاء کرام کو یہی حقیقت سب سے پہلے سمجھانے کی ضرورت محسوس ہوئی تو عام انسان کس شمار میں ہے تو سب سے پہلے انبیاء کو یہ سکھایا گیا کہ رب کس چیز کا نام ہے رب کون ہے رب وہی ہیں جو تمہارا رب ہیں جس نے تم کو پیدا کیا یہ انبیاء کو سمجھایا جا رہا ہے تو جو عام انسان ہے وہ کس شمار میں ہے ان کو تو اس سے زیادہ ضروری ہے کہ یہ چیز سمجھائی جائے وہ تو اس امر کے اور زیادہ محتاج تھے کہ ان کے کانوں میں سب سے پہلے یہی بات ڈالی جائے اور ان کے دلوں میں پہلے دن اسی کی روح پھونکی جائے چنانچہ ایسا ہی ہوا اور بلا استثناء ہر نبی نے اپنی امت کو سب سے پہلے یہی دعوت دی کہ عبد اللہ اللہ کی عبادت کرو وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ
और झूठे माबूदों से दूर रहो, यानी जो झूठे माबूद हैं उनसे अपने आप को बचाओ, सिर्फ अपने रब की इबादत करो। वही तुम्हारा खालिक है, वही तुम्हारा पालनहार है, वही तुम्हारी नज़र नियाजों को कबूल करने वाला है, वही तुम्हारी हाजतों और तुम्हारी हर मुसीबत को दूर करने वाला है। उबुदुल्लाह, उसी अल्लाह की इबादत करो। वजतनिबुत्तागूत, और झूठे माबूदों से दूर रहो। गरज ईमान बिल्लाह फिलवाक़िया वो नुक्ता है जो फैल कर दीन का पूरा दायरा बनाता है। ईमान बिल्लाह वो बुनियादी चीज़ है जिस पर ईमान लाने के बाद ये फिर बढ़ता जा रहा है, ये फिर इसका दायरा वसी होता जा रहा है, और ये अपने अंदर बाकी तमाम चीज़ों को लाता है जो इंसान की ज़रूरत या इंसान के जो दरपेश मसाइल होते हैं उनका चैलेंज करता है और उनका अच्छी तरह से जवाब देता है। जब तक ये नुक्ता न हो किसी और चीज़ का सवाल ही नहीं हो पैदा होता। इसी तरह जब तक इसे न दुरुस्त कर लीजिए तामीर दीन का कोई कदम आगे उठ ही नहीं सकता। ये तो ज़रूरी है, सबसे बुनियादी चीज़ है, इसके बगैर तो कोई चीज़ हो ही नहीं सकती। अल्लाह के दरबार में अगर किसी चीज़ की अहमियत है तो वो सबसे पहले इसी की अहमियत है। तो शोरी ईमान का हुसूल, सबसे पहले और बुनियादी बात तो ये है कि रस्मी मौरूसी और तकलीदी ईमान को शोरी ईमान से बदलने की कोशिश की जाए। जो बुनियादी बात है वो ये है कि रस्मी जो दीन हमने कबूल किया है, जो ईमान हमने लाया है, रस्म व रवाज जो माशरे में रस्म व रवाज चल रही है कि खुदा एक है तो हम भी कह रहे हैं खुदा एक, लेकिन शोरी तौर पर हमें मालूम नहीं कि इस एक खुदा का इकरार करने के बाद हम पर क्या चीज़ें लाजम आती हैं और हमें किन किन चीज़ों से बचना है, हमें किन तमाम इस खुदा के अलावा तमाम माबूदाने बातिल को ठुकराना है और अपने तमाम तर उबूदियत उसी खुदा के लिए मखसूस करनी है। तो रस्म व रवाज का दीन छोड़ दो और उस हकीकी दीन पर आ जाओ। इसी तरह मौरूसी जो वरासत में मिलता है दीन, हमारे आबा व अजदाद मुसलमान हैं तो हम भी मुसलमान हैं। अब हमें इससे कोई गर्ज व गायत नहीं कि वो क्या करते थे, क्या कमाते थे, क्या कुछ काम करते थे, हम भी इसी तरह करते हैं, लेकिन हम उस शऊरी ईमान की तरफ नहीं आते। इसी तरह तकलीदी ईमान कि हम देखते हैं माशरे में क्या कुछ हो रहा है, कोई बड़ा आदमी है तो वो क्या कर रहा है तो हम भी इसी के पीछे, अब वो भी मुसलमान है तो हम भी मुसलमान, ये तकलीद चल रही है। तो चाहिए ये कि इन रस्म व रिवाज मौरूसी तकलीदी ईमान को छोड़ दो, बल्कि शऊरी ईमान से ईमान ले आओ, शऊरी ईमान से बदलने की कोशिश की जाए। हमारी आम हालत इस वक्त ये है कि हमारी ईमान की बुनियाद किसी गहरे शऊर और यकीन पर नहीं है, यानी जो असल बुनियाद है उस पर हमारा ईमान नहीं है, जो ठोस है जिस पर यकीन होना चाहिए वो हमारे अंदर नहीं पाया जा रहा है। हमारी ईमान की बुनियाद किसी गहरे शऊर और यकीन पर नहीं है। हम बेशक खुदा को एक मानते हैं, इससे अलीम हकीम आमरो हाकिम और मुजाजी व माबूद तस्लीम करते हैं, लेकिन ज़्यादातर सिर्फ इसलिए कि जिन गोदों में हमने आंखें खोली हैं और जिस माहौल में हमारी परवरिश हुई है वहाँ इसे ऐसा ही माना और तस्लीम किया जाता रहा है। जो जहाँ हमारी परवरिश हुई है तो जिन माओं ने हमको दूध पिलाया है और जिन गोदों में हम पले हैं, हमारी आंखें, हमने आंखें खोली हैं,
जिस माहौल में हमारी परवरिश हुई है वहाँ तो ऐसा ही कुछ तस्लीम किया जा रहा था और ऐसा ही माना जाता था, तो हमने भी ऐसा ही माना। जाहिर बात है कि शऊर और बसीरत से खाली और तकलीदी ईमान अपने अंदर हरगिज़ ये सकत नहीं रख सकता कि इससे बंदगी रब के अमली तकाजे पूरे होते रहें। जाहिर बात है कि शऊर और बसीरत से खाली जब इंसान के पास शऊर नहीं, इंसान को कुछ मालूम ही नहीं, इंसान के पास बसीरत ही नहीं, वो तो तकलीदी ईमान अपने अंदर लाया है, तो इसमें वो चीज़ें पैदा नहीं हो सकती, इसमें वो बंदगी रब अमली तौर पर हम नहीं कर सकते हैं, बल्कि हम तो ऐसे मौरूस या ऐसे रस्म रवाज के तौर पर हमने ईमान लाया है, बल्कि इन चीज़ों को छोड़कर हमें शऊरी ईमान लाना है। तो जाहिर बात है कि शऊर और बसीरत से खाली और तकलीदी ईमान अपने अंदर हरगिज़ सकत नहीं रख सकता कि इससे बंदगी रब के अमली तकाजे पूरे होते रहें। जो रब की बंदगी है तो वो इसे पूरे तौर पर अदा नहीं हो सकती है जब तक कि हम अपने शऊर, अपने अक्ल और अपने दिल और दिमाग पर पूरी अच्छी तरह ये सोच न ले कि हम किसके सामने जा रहे हैं, हम किस खुदा के मखलूक हैं, हम किस खुदा के बंदे हैं, हम किस खुदा के गुलाम हैं, हमें किस तरह ये गुलामी सरंजाम देनी है, हमें किस तरह अपनी बंदगी अपने रब के सामने करनी है। हम हरगिज़ और किसी वक्त भी अपने रब की निगरानी से दूर नहीं है, हमेशा हमारा रब हमारे साथ होता है, वह हमारी हर हर एक्टिविटीज़ का इल्म रखता है। तो जब तक ये हमारे अंदर नहीं होगा, जब तक ये चीज़ें हम महसूस नहीं करेंगे, तब तक हमारी इबादत काबिल कबूल नहीं हो सकती है, इसके अंदर वो रूह नहीं पैदा हो सकती है। हत्ता कि वो राय हक से रोकने वाली मादी अलायक पर कंची चला दिया करे, तो इंसान तब तक वो चीज़ें इस दीन की राह से हटा नहीं सकता जो इसमें मायने हैं, जिससे ये अल्लाह की इबादत के दरमियान जो रुकावटें आती हैं तो उन पर कंची नहीं चलाया सकते हम। तो ये ताकत ईमान में अगर पाई जा सकती हैं, दरअहाल ये कि इसे ज़रूर पाया जाना चाहिए, तो वो उसी वक्त जब हम शऊरी तौर पर उस खुदा को मानेंगे और उसकी हकीकत और उसका तक्वा अपने अंदर पैदा कर सकते, तो सिर्फ उसी वक्त जबकि इसमें शऊर की ज़िंदगी आ चुकी हो, ज़ाती बसीरत के नूर से वो जगमगा उठा हो और इसकी हैसियत सुनी हुई बैरूनी शहादत के मुकाम से अपने चश्मे दिल के गोया मुशाहदे किसी हो गई हो, यानी इसमें वो चीज़ पैदा हो गई हो कि हमने अगरचे सुना है, हमने अगरचे अब किताबों से पढ़ा है, तो ये ईमान इतना अच्छा होना चाहिए कि अब हम गोया कि अपने चश्म दिल के गोया मुशाहदे किसी हो गई हो। तो अब हम जो वो मौरूसी या जो रस्म व रवाज के तौर पर मिला हुआ हो तो उसको छोड़कर, चिनाचे जब कुछ लोग इन दलाइल को सुन लेने के बाद भी ईमान लाने पर तैयार न हुए, तो उसने भी इनको दिल व दिमाग की हद तक इंसान बाकी रहने से इनकार कर दिया। कि कुछ लोग इन दलाइल को सुनने के बाद ये सब सुन चीज़ें उनके इल्म में थी, लेकिन तब भी वो तैयार नहीं हुए, तो अल्लाह तबारक व ताला ने ये ऐलान कर दिया, तो उसने भी यानी अल्लाह ने भी उनके दिल पर, उनके कानों पर, उनकी आँखों पर मोहरी लगा दी, तो उसने भी इनको दिल व दिमाग की हद तक इंसान बाकी रहने से इनकार कर दिया। अल्लाह तबारक व ताला उनको इंसान में शुमार नहीं करता,
जो ये चीज़ें सुनने के बाद, जो ये चीज़ें मुशाहिदा करने के बाद भी तैयार नहीं होते अल्लाह पर ईमान लाने, और फरमाया, अल्लाह ने फरमाया कि उनके दिल हैं जिनसे वो हकीकत बीनी का काम नहीं लेते। लहुम कुलूब ला यफ़क़हून बिहा, उनके पास दिल हैं लेकिन वो उससे काम नहीं लेते, उससे उस चीज़ के बारे में गौर फिक्र नहीं करते जिसके बारे में उनको करनी थी। लहुम कुलूब ला यफ़क़हून बिहा वलहुम आयन ला युबसिरून बिहा, उनकी आँखें हैं जिनसे वो देखते नहीं, आँखें हैं उनके पास लेकिन अल्लाह फरमाता है तो वो उससे नहीं देखते हैं। वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊना बिहा, उनके कान हैं जिनसे वो सुनते नहीं हैं। उलाइका कल अनआम, वो चौपाइयों के मानद हैं। बलहुम अज़ल, बल्कि उनसे भी ज़्यादा गुमराह, क्योंकि कुछ चौपाए जो होते हैं वो सीख जाते हैं बहुत सारी चीज़ें, अपने मालिक की फरमा बरदारी सीख जाते हैं, लेकिन ये ऐसे इंसान हैं, इनके पास दिल दिमाग हैं, इनके पास आँखें हैं, इनके पास कान हैं, लेकिन वो इनसे काम नहीं लेते। तो अल्लाह ने फरमाया ये चौपाई हैं बल्कि इनसे भी बहुत ज़्यादा गुमराह हैं। नेज़ फरमाया कि ये लोग बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, पास ज़रा भी नहीं समझते। सुम्म बुकमुन उमियुन फहुम ला याकिलून, ये क्या हैं, गूंगे हैं, ये अंधे हैं और ये बहरे हैं, ये गूंगे हैं, ये अंधे हैं। फहुम ला याकिलून, तो ये अपने अक्ल से काम नहीं लेते। इनके बिलमुकाबिल इसने इन लोगों को उलुल अलबाब कहा, अक्लमंद लोग, उलुल नुहा जी हिजर यानी अक्ल व खुर्द वाले करार दिया है। किनको, जिन अगरचि वो दुनियाई एतबार से बहुत गरीब हो, उनके पास असबाब न हो, माल दौलत न हो, लेकिन उनके दिल में ये बात बैठ गई कि हमारा रब कौन है, तो अल्लाह उनको उलुल अलबाब कहता है, अक्लमंद लोग, उलुल नुहा कहा जा रहा है ऐसे लोगों को। और उन्हें अल्लज़ीन याक़िलून कहा अल्लाह ने, समझ बूझ से काम लेने वाले, जो इन दलाइल पर गौर व फ़िक्र का हक अदा करके हिदायत की रोशनी पा लेते हैं। और अगर ये रोशनी पहले से मिली हुई है तो इससे और ताबनाक बना लेते हैं। तो ये ईमान की वो चीज़ें हैं जो एक मुसलमान के अंदर होनी चाहिए, क्योंकि हम वरासती या हम रस्म व रवाज या हम वो तकलीदी ईमान अल्लाह के दरबार में काबिले कबूल नहीं, बल्कि हमें शऊरी ईमान लाना चाहिए और अपने दिल और दिमाग में थोड़ा सा ये एहसास करना चाहिए, अपने गरीबों में झांकना चाहिए कि हमें हमारा जो रब है वो कैसा रब है, वो किन सिफात से मुत्तसिफ है, उसके अंदर कैसे पावर्स हैं, वो क्या कुछ नहीं कर सकता है। तो अल्लाह हमें ईमान से माला माल कर दे और हमें शऊरी ईमान नसीब फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।